दोस्तों, ये मदर कैट काफी गुस्से में होती है और अपने बच्चे के पास किसी को जाने नहीं देती। दरअसल इसके बच्चे की दोनों आंखों में इन्फेक्शन हुआ होता है और इसकी वजह से यह बच्चा काफी दिनों से दर्द में था। लेकिन एक भला आदमी इस बिल्ली को हॉस्पिटल ले जाता है और फिर डॉक्टर इस बिल्ली की आंखों का इलाज करते हैं। पहले तो आंखों से सारी गंदगी हटाई जाती है और फिर दवाई लगाकर उसे सुलाया जाता है। आंखों में प्रॉब्लम ज्यादा होने की वजह से इस बिल्ली को इलाज के लिए 15 दिनों तक हॉस्पिटल में ही रखा जाता है। आखिरकार 15 दिनों की मेहनत के बाद यह बिल्ली अब पूरी तरह से ठीक होकर सब कुछ देख सकती है। फिर वो भला आदमी इस बिल्ली को अपनी माँ के पास वापस ले आता है। यह मदर कैट अपने बच्चे की आंखें ठीक होता देख काफी खुश हो जाती है। दोस्तों, इस डॉक्टर और इस भले आदमी के लिए एक लाइक जरूर कर देना।